वहाबी और वहाबियत सवाल है कि फ़िर वहाबिया का बानी कौन था इसके मखसूस अकायद क्या थे हिंदुस्तान में इसकी तलीमा किस तरह शाया हुई क्या उलवा इस्लाम ने इसकी तरद नहीं की अगर की है तो किस तरीका पर आया इस फिर नेशात इस्लाम में हिस्सा लिया है या मुखालफत इस्लाम में जवाब अरसाद फरमाते हैं वहाबी दरअसल किसी फरका का नाम नहीं है माज तनज और तान के तौर पर उन लोगों के लिए एक नाम रख दिया गया है जो या तो हैं, या मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब के पैरों हैं अहले हदीस का मसलब तो कदीम है आइमाय अरबा के जमाना से चला आता है और ये उन लोगों का गर्व है जो किसी इमाम की तकलीद अख्तियार करने के बजाय खुद हदीस और कुरान से की तहकी करते हैं रहे मोहम्मद इबन अब्दुल वहाब के पैरों तो वो दरअसल हम्बली तरीका के लोग हैं उनके फिका और उनके अकायद वही हैं जो इमाम अहमद थे हिंदुस्तान में ये मखरल जिक्र कहीं मौजूद नहीं है जिन लोगों को यहाँ वहाबी कहा जाता है वो दरअसल पहले ग्रोह के लोग हैं उन लोगों ने अव्वल अव्वल नहायत अच्छा काम किया और अब भी उनमें अच्छे अफराद पाए जाते हैं मगर उनमें बहुत से जाहिल और झगड़ालू आदमी भी शामिल हो गए हैं जो छोटे-छोटे खाम पर खामला का बाजार गर्म करते फिरते हैं और ऐसे ही जाहल खुद हनफी कहलाने वाले ग्रोह में भी बकसरत मौजूद हैं। ये सारे मनाजर मुबास और, और फिरबाजी की गर्मी बाजार इन्हीं दोनों फरीकों की बरकत है